You see, the anchor is the sign of a traveler, and the number 54 refers to where I come from. मैगी एक निहायत मिस्टीरियस लड़की है जो लॉस एंजल्स के एक तहखाने में रहती है। वो कहती है कि वो मुस्तकबिल से आई है और वो आने वाले हालात के लिए लोगों को तैयार करना चाहती है, और उसके मानने वाले भी हैं। वो उसकी खौफनाक कहानियां सुनते हैं जिसमें वो जंग, भूख और गुर्बत के बारे में बताती है। लेकिन मैगी के मानने वालों में कुछ ऐसे भी हैं जो उसको फ्रॉड साबित करना चाहते हैं, लेकिन उनका प्लान काम नहीं करता। पीटर मैगी को फ्रॉड समझता है, लेकिन वो उसमें दिलचस्पी भी लेता है। Peter, I just feel like we're in over our heads with this whole thing, you know? It's like we started out wanting to make a documentary on cults. Now we're in one. Yeah, that's investigative journalism. इस फिल्म के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और को-राइटर हैं ज़ैल बैटमैंगलेज। उनका कहना है कि इन दिनों हॉलीवुड में एक फिल्म मेकर होना निहायत मुश्किल है। In 2000. ज़ैल का कहना है कि एक नई फिल्म के लिए सरमाया ढूंढना निहायत मुश्किल था। उन्हें एक आम कैमरा इस्तेमाल करना पड़ा और कई लोगों ने उनके लिए मुफ्त में काम भी किया। ब्रिट मार्लिंग ने मैगी का किरदार अदा किया है और वो स्क्रिप्ट के को-राइटर भी हैं। As an actor, you एक्टिंग का एक बहुत मजेदार पहलू ये है कि आप दुनिया को एक नए अंदाज से देखते हैं। intoxicating. 4 सालों में उन्होंने 4 फिल्मों में मुख्तलिफ किरदार अदा किए हैं और 3 फिल्में लिखी भी हैं। I mean, we were just making them to see if जब हम ये फिल्में बना रहे थे तो हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि ये पसंद की जाएंगी या नहीं। साउंड ऑफ माई वॉइस में मैगी का किरदार निहायत मुख्तलिफ है। कभी वो ताकतवर नजर आती हैं और कभी कमजोर। ये डिसाइड करना देखने वालों का काम है कि वो विलन है या हीरोइन। पेनेलोपे पूलू के साथ साकिब उल इस्लाम, उर्दू VOA।